अरे यार, जो भी कर रहे हो छोड़ो। ये खबर सुनकर चौंक जाओगे। गोविंदा के फैन हो क्या? तो ये शॉर्ट्स तो देखना ही पड़ेगा। नमस्ते दोस्तों। बॉलीवुड के मस्तमौला स्टार गोविंदा के साथ अभी अभी एक बड़ा हादसा हो गया। सुनने में आया है कि उनकी रिवॉल्वर से गलती से गोली चल गई और पुलिस ने फटाफट उसे जब्त कर लिया। इसके बाद गोविंदा जी को हॉस्पिटल ले जाया गया। डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें कुछ दिन आराम करना पड़ेगा। फैंस के लिए तो ये बड़ी चिंता की बात है ना। हम तो गोविंदा को उनकी एनर्जी और धांसू डांस के लिए जानते हैं, मगर इस मुश्किल घड़ी में उन्हें हमारी दुआओं की बहुत ज़रूरत है। तो चलो यार, गोविंदा के जल्दी ठीक होने की दुआ करते हैं और बॉलीवुड की ताज़ा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहो। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। शुक्रिया।